एक घने जंगल में एक तोता और एक मैना रहते थे। दोनों में बहुत प्यार था और वे हमेशा साथ रहते थे। एक दिन एक शिकारी जंगल में आया और उसने तोते को पकड़ लिया। मैना बहुत दुखी हुई और उसने तोते को बचाने की ठान ली। मैना शिकारी के पीछे पीछे गई और उससे विनती की कि वह तोते को छोड़ दे। शिकारी ने मैना से कहा कि यदि वह उसे अपनी जान दे देगी तो वह तोते को छोड़ देगा। मैना बिना सोचे समझे अपनी जान देने के लिए तैयार हो गई। मैना की वफादारी देखकर शिकारी का मन पिघल गया और उसने तोते को छोड़ दिया। तोता और मैना फिर से मिल गए और खुशी खुशी रहने लगे। तोता मैना की कहानी हमें सिखाती है कि सच्चा प्यार और वफादारी किसी भी मुश्किल का सामना कर सकती है।